हाय फ्रेंड्स, वॉच बिफोर यू बाय में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हेलो फ्रेंड्स, आज जो मैं आपके लिए रिव्यू लेकर आई हूँ वो है एक नेज़ल एस्पिरेटर जो कि है नेज़ो बडी की तरफ से। और ये नेज़ल एस्पिरेटर बच्चों के लिए है 0 to 5 ईयर्स। जैसा कि आप देख सकते हैं 0 to 5 ईयर्स जो भी बेबीज़ रहते हैं वो अपने नाक से जो है नोज़ में जो म्यूकस उनके फंस जाता है और निकल नहीं पाता इजीली। ये उनके लिए बहुत ही हेल्पफुल है, क्योंकि बच्चों को अगर नेज़ल में म्यूकस रहता है तो वो बहुत अनकंफर्टेबल फील करते हैं और वो सांस भी बराबर से नहीं ले पाते। इसके लिए मैंने इसको ऑनलाइन मंगाया था, तो आपको बताती हूँ ये मुझे कैसे मिला। सबसे पहले बात करते हैं इसकी प्राइसिंग की। तो ये रहा इसका प्राइसिंग, ये देखिए 359 रुपीज़ कुछ इसका प्राइसिंग है, लेकिन मुझे ये शायद 300 में कुछ मिला है ऑनलाइन। मैंने और भी कई सारे देखे थे, लेकिन मुझे ये काफ़ी इफ़ेक्टिव लगा। ये काफ़ी मैंने रिव्यूज़ भी पढ़े थे, उसके बाद ही मैंने जाकर इसको ख़रीदा था। तो मैं बताती हूँ अभी कि इसमें क्या क्या है और कैसे कैसे है। देखिए यहाँ सब डिस्क्रिप्शन में भी लिखा हुआ है, आप ये भी देख सकते हो। तो मैं भी आपको प्रॉपरली बताऊँगी कि इसको कैसे यूज़ करना है। चलिए देखते हैं फिर हमें पैकेट में क्या मिलता है। पैकेट ओपन करते हैं। पाउच में हमें सबसे पहले मिलता है ये नेज़ो बडी हाइजीनिक फ़िल्टर्स। इनकी क्वांटिटी है 5 फॉर यूज़ विद नेज़ो बडी नेज़ल एस्पिरेटर। ओके, देन वी हैव this is collecting tube, then this is cap, this is soft tube। ये बहुत ही सॉफ्ट पाइप सी है। देन ये येलो कलर का कुछ बना हुआ है, यहाँ से हम लोग माउथ से उसको सक करेंगे म्यूकस को। मैं आपको बताती हूँ कैसे। और देखिए ये क्या है। ओके, और कुछ नहीं है इसमें। तो सबसे पहले ये जो है मैं आपको इसको खोल के बताती हूँ। ये देखिए ये एकदम खाली है, इसमें कुछ भी नहीं है। और ये छोटा सा ब्लू कलर का फ़िल्टर है जिसमें आपके बेबी का म्यूकस आप सक करोगे तो इसमें जाके स्टोर हो जाएगा। देन आप इस फ़िल्टर को निकाल सकते हो और इसको डिस्पोज़ कर सकते हो। अगर इसमें फ़िल्टर में म्यूकस इकट्ठा हो जाता है तो आप उसको डिस्पोजेबल है वो, उसको डिस्पोज़ करना पड़ेगा और देन आप नया फ़िल्टर अप्लाई कर सकते हो। इसको निकाल के मैं आपको बताऊँ तो ये देखिए कुछ नहीं है। निकाला और ये इसमें डाल दिया और यहाँ से अटैच कर दिया कलेक्टिंग ट्यूब को। बंद करने के लिए एक टक की आवाज़ आती है, वो आनी चाहिए। ये देखिए इसका मतलब ये बंद हो गया है। अब ये जो माउथ पीस बनाया है इन्होंने, यहाँ से आप इसको माउथ में लगाएंगे और सक करेंगे। इसको बेबी की नोज़ में ऐसे लगा के सक करेंगे तो जो भी म्यूकस बेबी की नोज़ में होगा वो इसमें आ जाएगा। हालांकि अगर बहुत बड़ा होगा तो इसमें नहीं आएगा, लेकिन वो नोज़ जो रहती है बेबी की उसके लिप्स के पास आ जाता है और आप इजीली उसको निकाल सकते हो। तो वो भी बहुत ही अच्छा है ये। मैंने इसको यूज़ किया था अपने बेबी के लिए, तो कोल्ड हो गया था तो सांस उसको आ नहीं रही थी प्रॉपरली। देन मैंने ये यूज़ किया तो उसका एकदम क्लियर हो गए थे दोनों नेज़ल। सबसे पहले इसको मैंने यूज़ करके देखा था कि बेबी को कोई प्रॉब्लम तो नहीं होती है, तो मैंने अपनी नोज़ पे इसको चेक किया था। तो ये बहुत ही माइल्ड है, बिल्कुल भी सक्शन जो रहता है एकदम माइल्ड है। आपके बेबी को फील भी नहीं होगा कि कुछ हुआ है। हाँ, बच्चों को थोड़ा इरिटेट होता है, वो अपने फेस पे कोई भी चीज़ लगे, इवन हम लोग क्रीम या कुछ लोशन भी लगाएं तो बहुत इरिटेट फील करते हैं, थोड़ा हिलते डुलते हैं और ज़्यादा देर तक कोई कुछ करे तो वो रोते हैं। तो हो सकता है आपका बेबी रोए या ना भी रोए, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि इस नेज़ो बडी की वजह से उसको कुछ प्रॉब्लम हो रही है या दिस इज़ नॉट गुड फॉर हिम और हर। इसमें कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। अपनी सेटिस्फेक्शन के लिए आप सबसे पहले आप खुद यूज़ करना अपनी नोज़ के साथ इसको, और इसको माउथ के साथ सक करके देखना। देन यू विल रियलाइज़ कि दिस इज़ टोटली सेफ। कुछ भी ऐसा है नहीं इसमें। मैंने भी यही किया था, उसके बाद ही मैंने अपने बेबी के साथ इसको
अप्लाई किया था, तो मेरा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा था। ये बहुत ही अच्छा टूल है। जब भी बच्चों को म्यूकस हो जाता है तो आप इजीली उनको रिमूव कर सकते हो। उनकी छोटी सी तो नाक होती है और इतने बड़े बड़े म्यूकस उनकी नाक में फील हो जाते हैं, तो हम उनको निकाल भी नहीं पाते, विच इज़ सो इरिटेटिंग। तो दिस इज़ द बेस्ट वे कि आप अपने बेबी को एक अच्छा म्यूकस फ्री नोज़ दे सकते हो, ताकि वो अच्छे से सोए, अच्छे से खेले। और इस पे और कुछ नहीं है, बस यही है। इन्होंने भी पूरा डिस्क्राइब किया है कि आपको कैसे यूज़ करना है और कैसे नहीं करना है। और एक बात और, इसको यूज़ करने के बाद आप अच्छे से वॉश कर लो इसको। ये जो कलेक्टिंग ट्यूब है इसको अच्छे से वॉश कर लो आप और ड्राई कर लो। उसके बाद ही नेक्स्ट यूसेज के लिए इसको रेडी करना। और इसको वो ट्यूब को वॉश करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें कुछ भी ऐसा नहीं आता। जो भी आता है इस फ़िल्टर में आ जाता है, और कई बार तो फ़िल्टर में भी नहीं आता है। लेकिन अगर फ़िल्टर में आ गया है तो आप इसको डिस्पोज़ कर दें और नया फ़िल्टर अप्लाई कर दें। हाँ, और अगर आपके फ़िल्टर ख़त्म हो गए हैं तो आप ऑनलाइन इस फ़िल्टर पैक को फिर से ऑर्डर कर सकते हो। ये ईज़िली अवेलेबल है, बहुत ही कम प्राइस में। मुझे अभी याद नहीं है, लेकिन बहुत ईज़िली आपको मिल जाता है। तो यही था आज के लिए नेज़ो बडी के वीडियो में। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।